हे गाइस, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। हम लोग आ गए हैं छत पर। मौसम इतना हसीन हो रहा है, आप लोग देखें। अब हम जा रहे हैं छत पे। हमने सोचा मौसम एंजॉय करें। लिफ्ट में आती ना बहुत टाइम लगता। ये लोग इंतज़ार कर रहे हैं। ये लोग सोचे मौसम न चले। ओह माय गॉड, फाइनली आई एम हेयर। छत मैं आ गई हूँ। ओह आज तो बरसेगी ऐसी वैसी। ये देखिए हम लोग छत पे हैं और उफ व्यू देखिए। आज तो बारिश आएगी आएगी। फुल ब्लैक होगा, फुल ब्लैक। मुझे लग रहा है तेज वाली बारिश आएगी। यहाँ आंधी चल रही है इतनी तेज। इतनी खतरनाक आंधी चल रही है ना, बहुत बुरी, फुल हवा के साथ। वो देखिए एकदम मट्टी मट्टी हुई हुई हर जगह ना। हिल रहे हैं। बहुत तेज हवा चल रही है। फाइनली बारिश स्टार्ट हो, इतनी तेज। तो क्या हुआ? फाइनली गाइस बारिश हो गई और हम सब बहुत नहाए, बहुत एंजॉय किया। और देख सकते हैं हम लोग गीले हुए हुए। बारिश रुकी तो मैंने कहा चलो व्लॉग स्टार्ट करते हैं। लेकिन सर धुला धुला लग रहा है यार, सब कितना अच्छा लग रहा है, ग्रीन ग्रीन। हाय गाइस, मैं पूरी गीली हो गई और आपको तो उधर तो पानी भर गया। कितना अच्छा लग रहा है, मौसम भी इतना प्यारा लग रहा है। आपको दिखाती हूँ। बहुत हसीन लग रहा है, बहुत हसीन। मेरी गाइस बारिश हो गई है, हम नहा लिए हैं और अब कपड़े सुखा रहे हैं। गाइस गाड़ियाँ शू शू करके जा रही हैं। हुए जी हुए इश्क में हम राजी, हुए जी हुए इश्क